यही है वो जो मेरे घर आने का इंतजार करता है, जो बिना कोई शर्त मुझसे प्यार करता है। ये इंसान थोड़ी है जो सिर्फ महलों में सुकून पाएगा। मैं रास्ते पे आ भी जाऊं अगर, खुशी खुशी मेरे साथ रास्ते पे रह जाएगा। मुझे पैसा, गाड़ी, बंगला, शोहरत बेशुमार चाहिए, और इसकी डिमांड तो देखो, बस मेरा थोड़ा सा वक्त और मेरा प्यार चाहिए। मैं घूमा हूं न जाने कितने शहर,